ये पेशेंट परसिस्टेंट ड्राई कफ के साथ हमारे पास आया और एक्सरे में हमने बायलैटरल वाइट लंग दिख रहा है। HRCT में आप देख रहे हैं कि केवल ब्रोंकोवेस्कुलर मार्किंग प्रोमिनेंट है और कहीं भी कोई निमोनिया का पैच या इस तरीके का नहीं दिख रहा है। कभी ऐसा पेशेंट आए जो ड्राई कफ हो, क्रॉनिक हो, वाइट लंग हो, तो HRCT जरूर कराना चाहिए। ये पहला मैसेज है। दूसरा मैसेज ये है कि ऐसे केस में साइनस, फेरिंग्स, निमोनिया, टीबी, एयरवे लंग डिजीज, डिफ्यूज लंग डिजीज, इंटरस्टिशियल लंग डिजीज, क्रॉनिक कार्डियक डिजीज और इसको इसोफेजियल गैस्ट्रिक रिफ्लेक्स या GERD को जरूर रूल आउट किया जाता है। हम इसके स्पुटम की जांच कर सकते हैं, जिसमें स्पुटम के आने की संभावना काफ़ी कम है और ऐसे कुछ केसेस में ब्रोंकोस्कोपी से भी डायग्नोसिस बन जाती है। आपने ये वीडियो देखा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।